दोस्तों आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे Redmi Note 10 Pro Max और Redmi Note 9 Pro Max के बारे में। देखिए दोस्तों, जैसे कि Poco X3 और Poco X3 Pro में प्रॉब्लम आता था, आपको पता है ना कि कैमरा बंद हो जाना, उसके बाद साउंड बंद हो जाना, सिम नहीं आना, या तो डायरेक्ट चलते चलते बंद हो जाता है, ऑन नहीं हो रहा है। तो सेम वैसे ही Redmi Note 10 Pro Max और Redmi Note 9 Pro Max में भी आ रहा है। देखिए दोस्तों, मेरे को ये एक महीने से लगभग कॉल आ रहा था, लेकिन अभी देख रहा हूं कि अभी ये जो 10-12 दिन 15 दिन में बहुत ज्यादा कॉल आ रहा है सेम Redmi Note 10 Pro Max के लिए और Redmi Note 9 Pro Max का, कि भाई हमारा मोबाइल जो है साउंड कैमरा बंद था, फिर ऑटोमेटिक बंद हो गया और ऑन नहीं हो रहा है, या तो मेरा कैमरा बंद था, फिर मेरा अभी साउंड बंद हो गया और साउंड नहीं आ रहा है। दोस्तों, अगर आपके पास Redmi Note 9 Pro Max या तो Redmi Note 10 Pro Max है और इसमें से ये जो प्रॉब्लम बताया, जैसे कि कैमरा नहीं ओपन होना, या तो साउंड नहीं आना, या तो आपका मोबाइल स्विच ऑफ हो, मतलब आपने बंद कर दिया हो, या तो ऑटोमेटिक बंद हो गया हो और आपका मोबाइल ऑन नहीं हो रहा है, अगर ऐसा वाला प्रॉब्लम हो रहा है तो आप इस वीडियो को अगर पूरा देखते हो तो आपको मैं सोल्यूशन भी बता दूंगा। एक्चुअली में उसका प्रॉब्लम भी बताऊंगा, सोल्यूशन भी बताऊंगा, और आप उसको कहां पे लेके रिपेयर करोगे वो भी बता दूंगा, और कितना पैसा खर्चा होगा वो भी बता दूंगा। सब कुछ डिटेल्सली बताऊंगा। वीडियो को एकदम स्किप मत करना, स्किप करोगे आप ही पछताओगे, आपका मदरबोर्ड ही खराब होगा बाद में। जहां पे 2000-2500 में बनने वाला चीज आपको 5-5, 7-7, या तो सर्विस सेंटर में अगर जाते हो तो पूरा मदरबोर्ड 10-12 हजार रुपया देके चेंज करना पड़ेगा। तो वीडियो एकदम स्किप मत करना, स्किप करोगे पछताओगे। तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि ऐसे ही मोबाइल के बारे में अच्छा वीडियो आपको इस चैनल में मिलता रहेगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, Redmi Note 10 Pro Max और Redmi Note 9 Pro Max का बहुत ज्यादा कॉल आ रहा है मेरे पास, इसीलिए मैंने सोचा कि आपके लिए एक डेडिकेटेड उसका वीडियो बना दूं कि एक्चुअली में उसमें क्या प्रॉब्लम आ रहा है। देखिए दोस्तों, जैसे Poco X3 Pro में CPU IC का प्रॉब्लम आता था, सेम चीज आपका Redmi Note 10 और Note 9 Pro Max में प्रॉब्लम आ रहा है। तो आप उसको कैसे ठीक कर सकते हो, कितना पैसा खर्चा होगा? देखिए दोस्तों, अगर आपका नियर बाई किसी अच्छा रिपेयरिंग शॉप है जो कि CPU IC का काम करता है, प्रॉपर CPU IC का काम जानता है, करता है, और उसका सक्सेसफुल रिजल्ट जो है लगभग 100% है, तभी जाके उसके पास अपना मोबाइल का CPU रिवॉल्व करना। ओनली आपको CPU रिवॉल्व करना पड़ेगा, आपका मोबाइल बन जाएगा। लेकिन अगर आप इधर उधर किसी भी रिपेयरिंग शॉप में लेके जाते हो तो आपका जो मोबाइल है पूरा डैमेज हो सकता है, और बहुत लोगों का ऐसा हुआ भी है। मेरे पास बहुत लोगों का कॉल आ रहा है और सेम चीज बोल रहा है, भाई मेरा ऐसा प्रॉब्लम हुआ था, मैंने लेके गया रिपेयरिंग शॉप में, वो बोला बना देगा, लेकिन उसके बाद बोल रहा है आपका CPU खराब है, आपका रैम खराब है, आपका UFS खराब है, आपका मदरबोर्ड खराब है, इसमें मदरबोर्ड चेंज करना पड़ेगा 6000-7000। सर्विस सेंटर में जाओ तो बात करने से बताता है कि 12000, 11000, 12000 रुपया। तो आप ऐसा गलती कभी मत करना। देखिए दोस्तों, अगर आपको सही रिपेयरिंग शॉप नहीं मिल रहा है, या तो आपको किसी के ऊपर ट्रस्ट नहीं हो रहा है, तो आप अपना मोबाइल को भेज के हमारे पास से रिवॉल्विंग करा सकते हो। कॉस्ट 2000 आएगा ओनली आपका CPU रिवॉल्विंग का। देखिए दोस्तों, हमारे पास 100% सक्सेसफुल रिजल्ट होता है, तभी आपको बता रहा हूं। आप हमारे पास, मतलब मैं उड़ीसा से हूं, आप ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी हो, आपका मोबाइल को बाई कोरियर, कोई भी कोरियर, जैसे कि DTDC कोरियर है, डिलीवरी कोरियर है, आपका इंडिया पोस्ट है, ट्रैकन कोरियर है, ब्लू डार्ट है, बहुत सारा कोरियर हमारे पास अवेलेबल है। आप किसी भी कोरियर से अपना मोबाइल को हमारे पास भेज के बना सकते हो। कोरियर चार्जेस देखिए मैं बता देता हूं, सबसे सस्ता है इंडिया पोस्ट, आने का 100 रुपया, जाने का 100 रुपया में हो जाता है, उससे कम में भी हो जाता है, और उसके बाद 130-140 में डिलीवरी चार्जेस लगता है, आने का 130-140 में इधर आ जाता है, फिर 130-140 रुपया उधर जाने का, मतलब 150-300 रुपया में आपका मोबाइल इधर से बन के चल जाएगा। लेकिन आपको CPU रिवॉल्विंग का एक्स्ट्रा जो है 2000 रुपया देना पड़ेगा। तो CPU रिवॉल्विंग का कॉस्ट मैंने बता दिया, उसमें प्रॉब्लम ओनली CPU का ही आता है, वो भी मैंने बता दिया। कहां पे रिपेयर करना है मैंने बता दिया, कि किसी अच्छा रिपेयरिंग शॉप में जाके रिपेयर करना, नहीं तो आपका मदरबोर्ड डैमेज हो सकता है, या तो अगर नहीं हो रहा है तो हमारे पास भी भेज के बना सकते हो। सब कुछ मैंने एक एक स्टेप बाय स्टेप बता दिया। अगर आपको ये वीडियो, ये जानकारी अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना, और इस वीडियो को हो सके आपका दोस्त लोग के साथ, या तो फेसबुक में, इंस्टाग्राम में, जहां पे भी मर्जी आपको ठीक लगे शेयर कर देना। और अगर आपको ये वीडियो, जानकारी अच्छा लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि ऐसे ही मोबाइल के बारे में अच्छा वीडियो आपको इस चैनल में मिलता रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।